ईपीएफओ एसएसए 2022 जिन भी कैंडिडेट्स ने अपनी आंसर की चेक कर ली हैं, अपने मार्क्स जिन्होंने देख लिए हैं, आप सभी कमेंट सेक्शन में तीन चीजें जरूर लिखें। पहली चीज, आपके मार्क्स कितने आए थे। दूसरी, आपकी कैटेगरी कौन सी है। तीसरी, आपका एग्जाम किस डेट में और किस शिफ्ट में था। ये तीन चीजें आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, क्योंकि अभी जिस हिसाब से एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का था, नॉर्मलाइजेशन में आपका जो मार्क्स है वो कहीं ना कहीं आप सभी के बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। कट ऑफ भी कहीं ना कहीं उसकी वजह से थोड़ा हाई जाएगी। अब एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है, उसके लिए आप सभी अपने ये तीन चीजें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। बाकी जो भी अपडेट रहेगी यहाँ पर मैं आपको टाइमली बताता रहूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल पे करना मत